إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير وبه نستعين وهو خير ناصر ومعين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين سيدنا ونبينا ومولانا بالقاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين سيما بقية الله في الأرضين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد اللهم صل وسلم وزد وبارك على صاحب الدعوة النبوية والسولة الحيدرية والعصمة الفاطمية والحلم الحسنية والشجاعة الحسينية والعبادة السجادية والمآثر الباقرية والآثار الجعفرية والعلوم الكاظمية والحجج الرضوية والجود التقوية والنقاوة النقوية والهيبة العسكرية والغيبة الإلهية صلوات الله محمد وعلى محمد اللهم صل على محمد رحمة الله على محبيهم واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين دعاء إمام الزمان عجل الله تعالى فرجه الشريف بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا اللهم صل على محمد وعلى محمد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون نعرہ الصلوات ماہ رمضان المبارک کو باقی مہینوں پر ویسی ہی فضیلت حاصل ہے جیسے علی جب نبی طالب کو باقی انسانوں پر حاصل ہے ایک مل کے پرزور حیدری صلوات بھیجے محمد آل محمد علیہ السلام اور ویسی ہی فضیلت حاصل ہے جیسے شبہ قدر کو باقی راتوں پر حاصل ہے جیسے قرآن کو باقی کتابوں پر حاصل ہے جیسے کعبۃ اللہ کو باقی مقامات پر فضیلت حاصل ہے اس لیے حضور نے فرمایا علی علی مع القرآن والقرآن مع علی جن علی ہمیشہ قرآن کے ساتھ ہے قرآن ہمیشہ علی کے ساتھ ہے آج ذکر ہے ان بی بی کا کہ مولا علی علیہ السلام جن کے داماد ہیں غور فرمائیے تو پورا دین ہے خدیجہ الکبریٰ سلام اللہ علیہا کے گھر میں دین نام ہے خدیجہ کے شوہر کا خدیجہ کی بیٹی کا خدیجہ کے داماد کا اور خدیجہ کے نواسوں کا یعنی پورا دین ہے خدیجہ کے مال کا یا ابو طالب کی آل کا ایک مل کے صلوات بھیجے نام حیدر کرار ابو طالب علیہ السلام
तवज्जो है, दीन सदका है या खदीजा के माल का या अबू तालिब की आल का, बाकी तो सब दास्तानें हैं, बाकी तो सब यूं कहना चाहिए कि रंग आमेजियां हैं। असल बात तो यह है कि हुजूर मुकर्रम को तबलीग दीन में या खदीजा का माल काम आया या अबू तालिब की आल काम आई, और ये दोनों मुहाफिज इस्लाम वो हैं कि जब इनकी वफात हुई, देखें एक जुमला है इसके पीछे पूरी तारीख याद कर देता हूँ आपकी खिदमत में। अल्लाह सुबहान व तआला का हजरत अबू तालिब अलैहिस्सलाम की वफात के बाद अपने हबीब को मक्का छोड़ देने का हुक्म देना, ये अबू तालिब को खामोश खराज अकीदत है अल्लाह की जानिब से। यानी ऐ अबू तालिब, हम आपके बाद किसी का एहसान लेना ही नहीं चाहते मुस्तफा पर, फकत आप ही का एहसान है बस, हम आपके बाद किसी और का एहसान लेना ही नहीं चाहते। तो आमुल हुज़्न जब हो गया, हज़रत खदीजा सलामुल्लाह अलैहा की वफ़ात हुई, उसी साल अबू तालिब अलैहिस्सलाम की भी वफ़ात हुई। तीन साल हुज़ूर मक्का में रहे, लेकिन मक्का में रहना मुश्किल हो गया, फरमाया हिजरत कर लीजिए। वो हिजरत भी हुई अबू तालिब के बेटे की वजह से। क्या शान है उनकी कि नमाज पढ़ना तो इबादत है, रोज़ा रखना तो इबादत है, ज़कात देना तो इबादत है, लेकिन अली का सो जाना भी, अली का सो जाना भी ऐसी इबादत है। जनाब मोहसिन नकवी साहब के बकौल, ये नाम में मोहब्बत को डुबोया नहीं करते, वो जान का खतरा तो ये रोया नहीं करते। अब इसके पीछे बुरी तारीख है, इसके पीछे बुरी तारीख है, वो जान का खतरा तो ये रोया नहीं करते, और बेजिक्र खुदा रात ये खोया नहीं करते, और बिस्तर ना हो अहमद का तो सोया नहीं करते। भाई अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने हर रात जिक्र खुदा में गुजारी है, बस ये रात सो के गुजारी है, लेकिन ये जो रात सो के गुजारी है, बिस्तर ना हो अहमद का तो सोया नहीं करते। हर फहम से बाला है ये हक का वली है, है मेरे साथ, हर फहम से बाला है ये हक का वली है, सोए तो मोहम्मद है, जागे तो तो जब हजरत अबू तालिब अलैहिस्सलाम दुनिया से रुखसत हो गए, अल्लाह सुभान व तआला ने हुक्म दिया कि अब हिजरत फरमा लीजिए। तो इतना जरूरी था हजरत खदीजा हजरत अबू तालिब की हिमायत हुजूर मुकर्रम के लिए कि जब तक ये दो हस्तियां थी हुजूर मक्का में रह सके, तमाम तर दुश्मनों के दरमियान रहते हुए भी हुजूर मक्का में रह सके अबू तालिब की वजह से और बीबी खदीजा कुबरा सलामुल्लाह की वजह से। लिहाजा इन दो हस्तियों के काम को अल्लाह ने अपना काम कहा कुरान में। आप जानते सूरह ज़ुहा, देखें चार हस्तियां कुरान में ऐसी हैं कि जिनके कामों को अल्लाह ने अपना काम कहा। देखें नूह उल अज़्म नबी हैं, इब्राहिम अलैहिस्सलाम उल अज़्म नबी हैं, मूसा अलैहिस्सलाम, ईसा अलैहिस्सलाम, अला नबी व अली अफजलु सलाति व सलाम, ये तमाम अंबिया, लेकिन इनमें से किसी नबी के काम को अल्लाह ने अपना काम नहीं कहा। आप गौर फरमा रहे हैं, यानी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने असा फेंका है हुक्म खुदा से, दरिया शक हो गया, अल्लाह ताला ने यही कहना कि हमने असा फेंका, ये नहीं मिलता कहीं कुरान में। यानी जितने भी उमूर हैं हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के, ये कहा वस्नू अल फुल्क बिअय्युनिना, ऐ नूह हमारी निगाहों के सामने कश्ती बनाओ। नूह अलैहिस्सलाम के अल्लाह ने ये नहीं कहा कि मैंने कश्ती बनाई, कश्ती नूह ने बनाई। तो कहीं पर किसी अमल को अल्लाह ताला ने उनके काम को अपना अमल नहीं कहा, वो है हुक्म खुदा से, लेकिन अल्लाह ने ये नहीं कहा कि मैंने किया, ये फकत अबू तालिब के अमल को कहा। अलम यजिद का यतीमन फावा, आप यतीम थे तो मैंने आपको पाला। ओहो, बात समझ में आ रही, मैं क्या कहने लगा, आप यतीम थे तो मैंने आपको पाला। मुसलमानों की अकलों पर हैरत करना चाहिए, अबू तालिब अलैहिस्सलाम को नौ मुस्लिमों के साथ ना मिलाओ। अबू तालिब को अल्लाह सुभान व तआला ने वो मकाम अता किया कि अंबिया के अमल को अपना अमल नहीं कहा, लेकिन अली के बाप के अमल को कहा। अलम यजिद का यतीमन फावा, आप यतीम थे मैंने आपको पाला। वह वजह था वालन फाहदा, वह वजह था आयलन फागना। और खदीजा सलामुल्लाह के अमल को अपना अमल कहा, आप तंगदस्त थे तो मैंने गनी बनाया। मैं हुजूर गनी बने खदीजा के माल से, मिलकर सलवात पे बना ने बीबी खदीजा कुबरा सलामुल्लाह अलैहा पर। और बीबी खदीजा कुबरा सलामुल्लाह अलैहा ने यह एहतमाम फरमाया, मुझसे मेरे मोहतरम नैयर भाई जिनकी बहरहाल खिदमात भी हैं कारवान के अतबार से भी और अखबार के अतबार से भी, कि तुराब नाम का मेरे ख्याल में जो अखबार है और तुराब नाम का जो ग्रुप है, तो ज़ायरीन की भी खिदमत करते हैं। मेरे ख्याल में 15 रमजान मुबारक को कोई कारवान इनका ईरान भी जा रहा है मौला हसन मुश्तबा अलैहिस्सलाम की विलादत पर। एक फ़िक्रा कह दूँ मैं, चूँकि उसका ताल्लुक मेरे मौजू से भी बनता है, कि अब जो जश्न विलादत आएगा ना मौला हसन अलैहिस्सलाम का, हज़रत खदीजा के नवासे हैं,
मैंने अर्ज किया कि है ही पूरा दिन इस घर में, तो हसन तो कहते ही बड़े हुसैन को है। ये बात समझ में आई मैंने क्या कहा? हसन तो कहते हैं बड़े हुसैन को। ओहो, देखिए हुसैन इसमें मुसग्गर है अरबी में, हुसैन यानी छोटा हसन। एक तरीके से मैं आपसे कहूं, इमाम हुसैन का अलग से कोई नाम ही नहीं रखा गया। जब इमाम हुसैन की विलादत हुई ना, तो 15 रमजान सन 3 हिजरी या 2 हिजरी, दोनों रिवायतें, इमाम हुसैन इस्लाम की विलादत हुई। फिर 3 शाबान अल मुअज्जम सन 3 हिजरी या 4 हिजरी, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की विलादत हुई। तो हुसैन अलैहिस्सलाम की विलादत हुई एक साल बाद इमाम हसन की, तो कहा गया कि ये छोटा हसन है। छोटा हसन उसे अरबी में क्या कहते हैं? हुसैन। हुसैन को बड़ा कर दो तो हसन बनता है, हसन को छोटा कर दो तो हुसैन बनता है। अल्लाह अकबर, ये बात पहुंच रही है? ये बीबी खदीजा के नवासों का जिक्र हो रहा है, यकीनन बीबी राजी होंगे इस वक्त। और ये जिक्र आया ज़ियारत के जिक्र से कि 15 रमजान मुबारक को ये काफिला जो पहुंच रहा है वहां ईरान, तो इंशाल्लाह हम गुजारिश करेंगे कि जो जो ज़ायरीन तशरीफ ले जा रहे हैं वो हमें भी वहां पर ज़ियारतों में और दुआओं में याद रखें इंशाल्लाह से। तो ये पूरा जो खानवादा है इसमें तो तहारत का सिलसिला, तो मैं जो जुमला कह रहा था कि इमाम हसन अलैहिस्सलाम और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, अच्छा दोनों की आमद का जिक्र भी कुरान में, मुझसे आप सोशल मीडिया के जरिए से और मकामात से कई मीडिया पर इस बात को सुन चुके हैं कि अल्लाह सुब्हान व तआला ने कहा कि हमने दो समंदरों को मिलाया है, मरजल बहरैन यल्तकियान बैनहुमा बरज़खुन ला यबगियान, उनके दरमियान एक ऐसा हद फासिल है बरज़ख है कि कभी एक दूसरे पर जुल्म और तजावुज कर ही नहीं सकते। तब ये आला रब्बुकुम तो का ज़िमान, तो तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुठलाओगे? ये दो समंदर अली और फातिमा सलामुल अलैहा माए, बरज़ख से मुराद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। हुज़ूर ने कहा मैं इनके दरमियान एक ऐसा बरज़ख हूँ कि कभी भी एक दूसरे से तजावुज नहीं करेंगे। या खुरुजु मिन्हुम लुलू वल मरजान, हमने इन समंदरों से लुलू भी खारिज किया और मरजान भी खारिज किया। लुलू से मुराद इमाम हसन अलैहि सलाम है, मरजान से मुराद हुसैन अलैहि सलाम है। तो तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुठलाओगे? तो है मिदहत हसन के उनवा नए नए, और लाऊं कहां से लफ्जों के कुरान? सूरह रहमान में जिक्र है मौला का, लाऊं कहां से लफ्जों के कुरान नए नए, और झूला झुलाऊं प्यार करूं नौकरी करूं, झूला झुलाऊं प्यार करूं नौकरी करूं, है कल्ब जिब्राइल में अरमां। मौजू से जुड़ जाऊंगा, अगर आप मेरे साथ हैं तो मेरे साथ पढ़िएगा, है कल्ब जिब्राइल में अरमा नए नए, फिर से कहता हूँ इस रदीफ को मेरे साथ पढ़िएगा, है मिदहत हसन के उनवा नए नए, और लाऊं कहां से लफ्जों के कुरान, झूला झुलाऊं प्यार करूं नौकरी करूं, है कल्ब जिब्राइल में अरमा, और उनकी समझ में तुम अबू तालिब ना आओगे, उनकी समझ में तुम अबू तालिब ना आओगे, वो लोग जो हुए हैं मुसलमान। एक मिल के खानवादा अबू तालिब अलैहि सलाम पे सलावत भेजते मोहम्मद और आले मोहम्मद पर। तो मेरे नैयर रिज़वी भाई, उन्होंने मुझसे ये रिक्वेस्ट की थी कि मौलाना आप आज के इस मजलिस में वो जरूर खुतबा पढ़िएगा, खुतबे निकाह जो अबू तालिब अलैहि सलाम ने पढ़ा। भाई रसूल अल्लाह के निकाह पे जो खुतबा पढ़ा गया, क्या शान है अबू तालिब अलैहिस्सलाम की कि खुतबा निकाह के लिए अल्लाह ने जिस हस्ती का इंतखाब किया। या आप किसी भी मुसलमान से पूछिए कि खैर से आपके बेटे की बेटी की शादी हो चुकी है? जी हो चुकी है। तो किस राजा भगवान दास ने निकाह पढ़ा था? पंडित ने, इकराम ने पढ़ा था, राजा भगवान दास ने पढ़ा, किसने पढ़ा था? वो मारने दौड़ने पर आ जाएगा, जनाब मैं मुसलमान हूं, मेरा बच्चे का निकाह को मंदिर में थोड़ी। ओहो, मेरी बात पहुंच रही है आप तक? अच्छा, यानी आप मुसलमान हैं तो आपके बच्चे का निकाह तो कोई मुसलमान मौलवी साहब पढ़ेंगे? जो कुल्ले ईमान है उसका निकाह कोई काफिर पढ़ेगा? तो हजरत अबू तालिब सलाम ने खुद मैंने कहा पढ़ा। अच्छा, ये कोई कंट्रोवर्शियल बात नहीं कि हजरत अबू तालिब सलाम ने पढ़ा था नहीं पढ़ा था, किसी और हस्ती का नाम ही नहीं है तारीख में सिवाय अबू तालिब के। यानी कि या तो इन्होंने पढ़ा तो शायद उन्होंने पढ़ा, तो शायद उन्होंने पढ़ा, एक रिवायत ये फिकह जाफरिया में, ये फिकह नफी, कुछ भी ऐसा नहीं, सिर्फ हजरत अबू तालिब का नाम, जैसे मुबाहिला में सिर्फ पंजतन का नाम है। अल्लाह अकबर, जैसे मुबाहिला में सिर्फ पंजतन का नाम है, पंजतन के अलावा कोई गया ही नहीं मुबाहिला में, ये तयशुदा बात है। मतलब इसमें तारीख में कोई अलग अलग कॉल नहीं है कि मसलन हमारे देवबंदी भाई कुछ और कहते हैं, अली हदीस भाई कुछ और कहते हैं, बरेलवी भाई कुछ और कहते हैं, शी आजाद कुछ, ऐसा कुछ भी नहीं।
आप जाके वो कुरान भी के जो सऊदी अरब में जिसकी तफसीर छपती है हिजाज से मक्का मदीना में मस्जिद हराम में मस्जिद नबी में जो कुरान की तफसीर रखी होती है वहां पर जाके देख लीजिए, वहां पर भी आए मुबाहला में। सिर्फ यह है कि आयत अथीर में है, यह है आयत में देखो इंसाफ की बात वो करनी चाहिए, आयत अथीर में मिसाल के तौर पर अजवाज रसूल भी शामिल है या नहीं है उसमें एक डिबेट है, क्योंकि आयत अथीर सूरह अहज़ाब सूरह नंबर 33 आयत नंबर 33 ज़हन में रखिएगा, 33 ये आयत अथीर का निशान है। तो वो जो आयत अथीर है वो फकत इन्नमा युरीदुल्लाह लियुज़हिबअनकुम रिसालल बैत जो मशहूर फकरा है, फकत ये एक आयत, फकत ये एक फकरा नहीं उस आयत में, वो आयत तुलानी आयत है और उसमें अज़वाजे रसूल ही का जिक्र है आयत की इब्तिदा में वकरना फी बुयूतिकुन्ना। अब ये अलग बात है कि समझे मुसलमान इस बात को कि अल्लाह सुब्हान व तआला ने अज़वाजे नबी उन्हें हुक्म दिया, देखिए तमाम आज भी अज़वाजे नबी की गुफ्तगू हो रही है ना, तमाम अज़वाजे नबी उम्महातुल मोमिनीन है इसमें कोई शक नहीं। उम्महातुल मोमिनीन का मतलब क्या है कि बाद वफात रसूल कोई मुसलमान उनसे शादी नहीं कर सकता, ये मतलब है उम्महातुल मोमिनीन। बाकी माँ के कोई अहकामात अल्लाह सुब्हान व तआला ने बयान नहीं फरमाए, माँ के अहकामात में से ये कि विरासत मिलती है, तो यहाँ तो विरासत नहीं मिली, मैं पूरी तारीख में लिखा हुआ मैं क्या खोलूँ आपके सामने, और तो माँ से तो विरासत है ना, तो यहाँ तो कोई विरासत का मामला नहीं था, आप जानते हैं तारीख में जो कुछ हो चुका है। अच्छा माँ से किसी भी किस्म का नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक निकाह नहीं हो। दूसरा ये कि माँ की तरफ से कोई हिजाब का तो कोई तसव्वुर नहीं होता ना कि माँ को भी हिजाब करना पड़े औलाद से, लेकिन यहाँ पर सख्ती है और अल्लाह ताला ने जिन लफ्जों के साथ कहा, देखो अल्लाह सपोजिशंस पे बात नहीं करता, अब कुरान की आयत पढ़ रहा हूं, अगर किसी को तकलीफ हो तो कुरान की आयत जाके देखे, फयत मा लजी फी कल्बिही मरज, अल्लाह ताला ने कहा कि आप और सख्त हिजाब कीजिए, ए नबी की बीवियों आपका जो हिजाब है वो बाकी मुसलमान औरतों से ज्यादा सख्त होना चाहिए, जबकि उम्मुल मोमिनीन है, जबकि उम्मुल मोमिनीन कहने आपका हिजाब और सख्त होना चाहिए, क्यों, फयत मा लजी फी कल्बिही मरज, इसलिए अगर किसी के दिल में तमा आए, अल्लाह अकबर, ये कुरान है, किसी के दिल में अगर वो तमा आए और वो कौन सा दिल है कि जो मरीज है, मरज जिसके दिल में मरज है यानी बुराई है कि आप पर भी कोई बुरी नगाह रखे तो आप उससे अपने आप को महफूज बनाने के लिए ज्यादा सख्त हिजाब करें, तो है उम्मुल मोमिनीन, तो मतलब यह है कि कोई और इज्तिवाज नहीं कर सकता बाद में। लेकिन एक जुमला मैं कहूंगा कि मोमिनों की माँ होना और है और मासूमों की माँ होना और है, बात समझ में आ रही, मैंने क्या कहा भाई, मोमिनों की माँ होना और है मासूमों की माँ होना और है, मोमिनों की माँ हर ज़ौजा रसूल है लेकिन मासूमों की माँ, सुभान अल्लाह बात पहुंच रही है। हाँ कोई आसान नहीं मिसले खतीजा होना, कोई आसान नहीं, क्यों, मिसले खतीजा होना शर्त है इसके लिए मादर ज़हरा होना, मिलकर सलवात में नाम फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा पर, तो आयत अथीर 33 आपके जहन में रहेगा, उसमें जिक्र है वकरना फी बुयूतिकुन्ना, ऐ नबी की बीवियों आप घर में रहना, हुक्म है ये कि आप घर से बाहर ना निकलिएगा, वकरना फी बुयूतिकुन्ना, एग्जैक्ट तर्जुमा कर रहा हूं मैं, ना किताब अल बुखारी से पढ़ रहा हूं, ना किताब अल काफी से, ना बिहारुल अनवार से, ना सही मुस्लिम से, ये कुरान है, कुरान में कोई शिया सुन्नी इख्तलाफ नहीं, तो करना फी बुयूतिकुन्ना आप अपने घरों में रहिएगा, घर से बाहर ना आइएगा, वला तबर्रुज ना तबर्रुज अल जाहिलिया, और जैसे जाहिलियत के जमाने की जीनत करती थी वैसे नहीं कीजिएगा, और सख्त हिजाब कीजिएगा, पयतमा लजी भी कल भी मरज, कहीं ऐसा ना कि जिसके दिल में मरज है उसको कोई तमा आ जाए। नबी के अजवाज के लिए फरमाया, फिर फरमाया कुछ हस्तियों के लेके नमा युरीदुल्लाह, अब जाहिर है कि और बहुत सारे मुसलमान मुफस्सिरीन ने लिखा, देखें नबी की अजवाज ही के बारे में जब आए थे तो ये हिस्सा भी तो उन्हीं के बारे में होना चाहिए ना, लेकिन नहीं, अल्लाह सुबहान व तआला ने उसका जो टेंस है, उसके जो वर्ब है, उसमें जो जमीर है वो बदल दी अल्लाह ताला ने, वकरना फी बुयूतिकुन्ना, ये मौनस का सीगा है क्योंकि नबी के अजवाज से बात हो रही है, वला तबर्रुजना तबर्रुज अल जाहिली, ये भी मौनस की बात है, जमे मौनस, जमे मौनस यानी मस्तूरात जो तीन या तीन से ज्यादा हो, क्योंकि हुजूर मुकर्रम की कुल 11 अजवाज है, ये भी आप ज़हन में रखिएगा, हुज़ूर मुकर्रम की 11 अजवाज है। देखिए इस वक्त जो मैं बात कर रहा हूँ, कहीं पर कोशिश करूंगा कि कोई ऐसी बात ना हो कि जिसमें कोई तारीख के तौर पर इख्तिलाफ है, अभी तक मैंने वो बात की है तो कुरान से बात की, हज़रत अबू तालिब सलाम का खुतबा ने कहा उसमें भी तारीख के तौर पर कोई इख्तिलाफ नहीं, हज़रत अबू तालिब सलाम ने पढ़ा था या नहीं पढ़ा था, नहीं पढ़ा था, ये 100% है। दूसरा ये कि हुज़ूर मुकर्रम के इज़्दिवाज में जो 11 अजवाज रही हैं उम्मातुल मोमिनीन, 25 साल हुज़ूर ने बिला शिरकत गैर फकत बीबी खदीजा के साथ गुजारे, 25 साल में एक ज़ौजा है हुज़ूर की और बकिया 10 सालों में 10 ज़ौजाएं, ये तारीख के तौर पर आपने ज़हन में रखी बात। देखिए तिलकर रसूलों फज़लना बाज़हुम अला बाज़, हमने रसूलों में से बाज़ को बाज़ पर फजीलत अता की,
रसूल सब बराबर नहीं, इसी तरीके से सहाबा भी सब बराबर नहीं, इसी तरीके से उम्मतुल मोमिनीन अज़वाजे रसूल वो सब एक तरह से नहीं। 25 साल बीबी खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा ने बिला शिरकते गैर गुजारे रसूल अल्लाह के साथ, कोई जौजा नहीं, और वही सुन्नत दोहराई गई बीबी फातिमा गुजारा सलामुल्लाह अलैहा। बीबी खदीजतुल कुबरा के होते हुए रसूल अल्लाह ने कोई दूसरा इज़्तिवाज़ नहीं किया, और बीबी फातिमा गुजारा सलामुल्लाह अलैहा के होते हुए अमीरुल मोमिनीन अली बिन अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने दूसरा इज़्तिवाज़ नहीं किया। दूसरा इज़्तिवाज़ क्यों नहीं किया? जाहिर है कि इसकी वजह यह है कि कुरान ने हुक्म दिया कि अगर तुम दूसरा इज़्तिवाज़ करो तो दोनों को बराबर रखो, अदल का ख्याल करो। आयत याद है, फरमाया कि अगर तुम दूसरा या तीसरा या चौथा इज़्तिवाज़ करो तो जब तक कि अदल ना कर सको तो ये ना करो, यानी अगर दूसरा इज़्तिवाज़ हो तो फिर दूसरी ज़ौजा भी उनके बराबर हो। बस मेरी बात पहुंचा कि मैं कुछ कहना चाह रहा हूं, कुरान का हुक्म था कि दूसरा इज़्तिवाज़ करो तो दूसरा ज़ौजा उनके बराबर हो, ना कोई खदीजा के बराबर था ना कोई फातिमा ज़हरा के बराबर था। मिलके सलावत पढ़ देना है फातिमा ज़हरा बीबी खदीजा कुबरा सलामुल्लाह अलैहा। ये बात ध्यान में रखी, आयत नंबर 33 इसको ध्यान में रखिएगा, इसका तर्जुमा देखिएगा। तो यहां पर जमअ मुअन्नस की बात है, वाला तबर्रुजा तबर्रुजल जाहिलिया वरुजल जाहिलिया कुन्ना का जहां लफ्ज है, इफ्तार के बाद आप तशरीफ फरमाए कहीं दिमाग कहीं और ना जाए, शहरी का वक्त होने वाला। वला तबर्रुजा तबर्रुजल जाहिलिया व करना फी बुयूतिक कुन्ना, कुन्ना एक जमीर है जो जमअ मुअन्नस के लिए इस्तेमाल होती है, जम यानी तीन या तीन से ज्यादा मस्तूरात, मुअन्नस तो चूंकि नबी के इस्बात की बात है, लेकिन जहां अहले बैत आए तथीर आई वहां पर जमअ मुअन्नस नहीं है, वहां पर अल्लाह तआला ने लफ्ज बदल दिया, वहां अब जमे मुजक्कर है। इन्नमा युरीदुल्लाह लियुज़हिबा अनकुन्ना अनकुमुर रिज़्ज़ा, अनकुन्ना होता तो अज़वाज के लिए होता, बिल्कुल खास तरह के लिए बात कर रहा हूं, तफसीर कुरान का महीना रमजान मुबारक। अनकुम अनकुम यानी तुम मर्द, चूंकि 75 में से 5 मर्द हैं, 4 मर्द हैं, 1 मस्तूर है, लेकिन वो एक मस्तूर की शान फिर यह है कि चूंकि आयत में आया था कि अनकुम चूंकि गलबा था मर्दों का तो सीधा आना था ग्रामेटिकली मर्दों के लिए, इन्नमा युरीदुल्लाह लियुज़हिबा अनकुम क्योंकि मर्दों का गलबा था, 5 में से 4 मर्द हैं, लेकिन उस एक बीवी की अजमत यह है कि जब तारुफ हुआ इन मर्दों का तो कहा हम फातिमा तो वाबूहा वबालुहा वबनुहा, ये फातिमा है, फातिमा के बाबा है, फातिमा के शौहर है, फातिमा के बच्चे। सुभान अल्लाह, मिलके आप सलावत पढ़ो ना आमे बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा पर। बात समझ में आ रही है? तो यह आयत थी। अच्छा, मुसलमान इस बात को तारीख में जानते हैं, उन्होंने लिखा है कि जब आयत थी नाजिल हुई तो हुजूर आते थे बीबी फातिमा के घर पर और दर पे खड़े होकर सलाम करते थे, 6 महीने तक कहते थे अस्सलामु अलैकुम या अहले बैत नबुवा, ए नबुवत के अहले बैत आप पर सलाम हो, वमादना रिसाला ए रिसालत की कान आप पर सलाम हो, तो अस्सलामु अलैकुम या अहले बैत नबुवा जब हुजूर कहते हैं 6 महीने तक, तो आखिर कम से कम कहते थे, कम से कम की बात 6 महीने की, तो जब हुजूर आते हैं और इस दर पे आकर खड़े होते हैं तो हुजूर किसी ना किसी के घर से आ रहे थे, हुजूर कहां रहते थे खुद, उनके हुजरे बने हुए थे, तो हुजूर आ रहे हैं कहीं से, अबे नाम नहीं लेना चाहता लेकिन बहरहाल किसी घर से आ रहे हैं हुजूर, और आते हैं दरे फातिमा पर और यहां खड़े होकर सलाम करते हैं और फिर नमाज पढ़ाने जाते हैं। काश मेरी बात पहुंच सके, मैं एक नतीजा देना चाह रहा हूं, हुजूर एक घर से निकलते हैं नमाज के वक्त और तशरीफ लाते हैं बीबी फातिमा के घर पे खड़े होते हैं, यहां पर कहते हैं सलाम अलैकुम या अहले बैत नबुव्वा और फिर जाते हैं नमाज पढ़ाने मस्जिद में, यानी हुजूर ने अपने अमल से समझाया आयत तफसीर के बाद कि देखो जहां से आ रहा हूं वो अहले बैत नहीं है, जहां पर जा रहा हूं वो अहले बैत है। एक मौला अली के नाम का नारा लगा, इंशाल्लाह शायद नजर तक आपकी आवाज पहुंचेगी, इंशाल्लाह से जब कोई भी योली। बात समझ में आ रही है? अभी इमाम बारगाह यसरब में जुमला कहते हुए आ रहा था मौला अली सलाम के नारे का, मैंने इसलिए आपसे रिक्वेस्ट की कि बहरहाल मौला अली का नाम ही मजलिसों की जीनत है, हाँ वो अली के इश्क का नशा नहीं उतरता है, देखा दूसरी मिसरे में इसकी दलील है, अली के इश्क का नशा नहीं उतरता है, क्यों? गरीब लोग हैं, कब्जा नहीं उतरता है। मेरे साथ बात पहुंच रही है आप तक, हाँ हम कितना भी जिक्र मौला अली कर ले,
कितना भी नारा हैदी और अली कहे, अली का हक अदा हो ही नहीं सकता, बेशक इसमें कोई मुबालगा है ही नहीं। अली के इश्क का नशा नहीं उतरता है, गरीब लोग हैं। अच्छा, जब भी आपने हजरत मीसा में तम्मार के बारे में सुना है, चाहे खिताबत में सुनाओ चाहे शायरी में सुनाओ, अब तक मौला अली अलैहिस्सलाम के इस गुलाम और इस अजीम शान सहाबी का जिक्र होता है कि मीसम थे दार पर और जिक्र मौला अली कर रहे थे। तो सुनिएगा, गरीब लोग हैं, अली के इश्क का नशा नहीं उतरता है, गरीब लोग हैं, कर्जा नहीं उतरता है, और फराज दार पर मीसम है अब तलक मौजूद, फराज दार पर मीसम है अब तलक, ऐसी अजीब तशबीह है, फराज दार पर मीसम है अब तलक मौजूद कि जैसे गोद से बच्चा नहीं उतरता। ओह, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, सुभान, मिल्क, बात पहुंच रही है। तो ये आयत अथीर ज़हन में रहेगी, आयत नंबर 33, सूरह नंबर 33, सूरह अहज़ाब आयत नंबर 33। तो यहाँ अल्लाह सुभान व तआला ने बीबी गोया, बीबी खदीजतुल कुबरा सलामुल अलैहा के घर का जिक्र किया है, इस कैफियत में कि बीबी फातिमा के घर का जिक्र है, और फातिमा सलामुल अलैहा का घर वही है कि जो खदीजतुल कुबरा सलामुल अलैहा का घर है। तो इस्लाम नाम है हजरत खदीजा के शौहर का, उनकी बेटी का, उनके दामाद का, उनके नवासों का। तो अल्लाह सुभान व तआला ने बीबी खदीजतुल कुबरा सलामुल अलैहा का माल इतना पाकीज़ा है, कहा वजदा का आइलन फाखना, आप मुफलिस थे तो मैंने गनी बनाई। फिर बीबी खदीजा ने खुद रिश्ता इज़्ज़वाज को भेजा, मामूलन आज तक ये होता है और उस वक्त तो अरबों में बहुत था, और आज तक ये लड़के वालों की जानिब से रिश्ता जाता है और लड़की वालों की जानिब से कबूल किया जाता है, यही सुन्नत है या नहीं है? लेकिन बीबी खदीजा ने खुद रिश्ता भेजा, रसूलुल्लाह ने नहीं, बीबी खदीजा ने भेजा। वजह पता क्या है? वजह यह है कि अगर हुजूर खुद रिश्ता भेजे था तो दिमाग में ख्याल आएगा कि लालच तो नहीं, क्योंकि अरब की सबसे मालदार खातून है, और खातून कहना भी इस तरह से गलत है, अरब की सबसे मालदार शख्सियत है, मर्द हो या औरत हो, कोई इनसे बढ़कर गनी है ही नहीं, कोई इनसे बढ़कर मालदार है ही नहीं। बीबी खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा, जिनका काफिला तजारत 80,000 ऊंट, यहां तक तारीख में लिखा हुआ है, कहीं पे 70,000 हो गए, 80,000 ऊंट, 80,000 ऊंट का मतलब आप जानते हैं क्या? यानी कोई काफिले तजारत हिजाज का ऐसा था ही नहीं कि जिसमें बीबी खदीजतुल कुबरा के ऊंट ना शामिल हो, बल्कि शाम के मार्केट और बाजार के लिए तो लिखा हुआ है कि जब तक बीबी खदीजा का माल वहां नहीं पहुंचता था उस वक्त तक वो बाजार खुलता ही नहीं था। यानी होता ना, कभी कहते हैं कि यार जनाब ये तो इतने बड़े बिजनेसमैन है कि ये इनका बिजनेस होगा तो ये मार्केट होगी, तो बीबी खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा का माल जब तक शाम ना पहुंचता था तो शाम का जो पूरा तिजारत का मामला था वो तो होता ही बीबी खदीजा के माल से था बस। फिर बीबी खदीजा ने अपने गुलाम को साथ रखा हुजूर मुकर्रम के, अभी तक इज़्तिवाज नहीं हुआ था, अपने काफिले तिजारत के साथ भेजा हुजूर को मुजारबा पर। मुजारबा कहते हैं आपको पता ना, बैंकिंग के टर्म भी है मुजारबा, जिसको इस्लामिक बैंकिंग के हिसाब से, मुजारबा का मतलब ये होता है कि आप पार्टनरशिप में किसी को शरीक करें जिसमें एक स्लीपिंग पार्टनर है एक वर्किंग पार्टनर है। तो बीबी खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह का कैपिटल था और हुजूर मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी सर्विसेज थी, आज की लैंग्वेज में कह रहा हूं ताकि जवान समझे, और हुजूर उनका काबिल तिजारत लेकर गए और मैसरा को खुफिया तरीके से एक तरह साथ रखा कि मुझे एक एक खबर देना कि क्या कुछ हुआ उस पूरे कारवां में, और उसकी पूरी एक दास्तान, उसकी पूरी एक मजलिस है। और मुख्तसर यह कि मैसरा ने जब वापस आए तो आके पूरी जब रिपोर्ट दी और खबर दी। अच्छा, एक बात यह थी कि हुजूर को सादिक अमीन कहते थे पहले से, तो हुजूर का नाम पड़ गया था, जब भी हुजूर का नाम लिया जाता था ना तो मोहम्मद, अभी रसूलुल्लाह तो नहीं कहते थे, रिसालत का तो ऐलान ही नहीं हुआ, कहते थे मोहम्मद अमीन, हुजूर का नाम अलग से नहीं लेते थे, मोहम्मद अमीन, वो मोहम्मद के जो अमीन है। समझ आ रही है? देखिए सीखने की बात है ये, सदाकत और अमानत। अभी ऐलान इस्लाम से पहले हुजूर ने सदाकत का कलमा और अमानत का कलमा पढ़वाया, इसका मतलब है कि हुजूर ने समझाया कि देखो दीनदारी की प्री रिक्विजिट, प्री रिक्विजिट का मतलब यानी ये कि दीनदारी की जो असल रिक्वायरमेंट है नमाज रोजे से भी पहले वो है ईमानदारी, वो है सदाकत। ये नहीं है तो फिर कितनी नमाजें पढ़ते रहो, अगर तुम सच नहीं बोल सकते, अगर दूसरों का माल लेके खा जाते हो खयानत है, दूसरों के माल में ये मतलब भी है कि कहीं कर्ज लेके खा गए, किसी का माल गश्त करके हड़प कर लिया, या ये कि जब विरासत तस्सीम हो रही थी तो अपने ही बहनों भाइयों में से जो हक था वो नहीं दिया, फिर आप लाख उम्रे कीजिए, फिर आप ज्यारतों पे जाते जाइए, तो मौला की जाने से ऐसा सवाल तो ये होगा कि जो तुम्हारे बहन भाइयों का हक था वो दिया था या नहीं दिया था। अब ये अहम बातें कि जो आप जहन में रखे जाए, मैं अपने आपके लिए भी कह रहा हूं, आपके लिए भी कह रहा हूं,
तो सदाकत और अमानत ये दीनदारी की असल बुनियाद है, यानी नमाज रोजे से सबसे पहले, जकात वगैरह भी कुछ नहीं आया, लेकिन हुजूर ने सदाकत और अमानत का कलमा पढ़वाया कि पहले मुझे सादिक और अमीन मानो फिर मेरा कलमा सुनो। और आप जानते हैं कि फजाइल अहले बैत अलैहिम सलाम में से तकरीबन आयतें वो हैं कि अहले बैत ने अमल पहले किया, आयत बाद में नाज़िल हुई। यही फर्क है सहाबा में और अहले बैत में। जो कुरान पर अमल कर ले वो सहाबी होते हैं, जिसके अमल पर कुरान उतर जाए वो अहले बैत होते हैं। हाय हाय हाय, बात पहुंच रही है। खाली खिताबत तो मैं नहीं कर रहा यहां पर कि एक जोश में लफाजी में कोई बात कहकर चले जाऊं। आप मुझे बताइएगा, सूरह दहर पहले नाजिल हुआ या अली ने रोटियां पहले दी? पहले बीबी फातिमा सलाम अल्लाह के घर से रोटियां गई, फिर सूरह दहर नाजिल हुआ। यतीमून अताम अला हुब्बिहि मिस्कीना व यतीमन व असीरा इन्ना मा नुतइमुकुम लिवजहिल्लाह ला नुरीदु मिनकुम जज़ान वला शुकूरा। कि हम जो खिलाते भी हैं फकत अल्लाह के लिए है, हम ना तुमसे कोई जजा चाहते ना शुक्रिया चाहते हैं। सुभान अल्लाह, क्या खुलूस है, यानी हम तुमसे थैंक यू भी नहीं चाहते। कम से कम एक दिन में एक्सपेक्टेशन होती है, मैं अपनी बात भी कर रहा हूँ, आपने किसी का अच्छा काम किया है तो कम से कम शुक्रिया तो बोल दे। ये होता है, फितरत इंसानी है। अहले बैत उस मेराज पर है, अल्लाह ने कुरान में गवाही दी, ला नुरीदु मिनकुम जज़ान वला शुकूरा। हम तुमसे कोई कंपनसेशन तो चाहते ही नहीं कि तुम हमारे, हमने किया तो तुम भी कुछ करो, वो तो है ही नहीं। वला शुकूरा, नहीं शुक्रिया चाहते। ऐसा खुलूस था तो पांच रोटियों पर अल्लाह ने कसीदा भेजा है कुरान में। सुभान अल्लाह। आप मुझे बताइएगा, अली ने अंगुश्तरी पहले दी है या आए विलायत पहले आई है? अली ने अंगुश्तरी पहले दी है, हाँ, रुकू के आलम में फिर आयत आई है। तो अमल पहले किया, आयत बाद में आई है। इन्नमा वलीयुकुम अल्लाह व रसूलुहु वल्लदीना आमनू वल्लदीना युकीमून अस्सलाह व युतूना ज़कात व हुम राकिऊन। अच्छा मुझे बताइएगा, अली बिस्तर रिसालत पे पहले सोए या आयत पहले आई? पहले सोए, आयत बाद में आई। आप मुझे पूरे बनी हाशिम में से, फकत मौला अली की बात नहीं है, हजरत अबू तालिब अलैहिस्सलाम, बीबी खदीजा कुबरा सलामुल्लाह अलैहा, किसी भी हस्ती का कोई अमल ऐसा नहीं बदला सकता। नुज़ूल कुरान से पहले की बात कर रहा हूं मैं, जो कुरान से मैच ना करता हो। पढ़ता है जो कुरान को तंजील से पहले। ओहो, मेरे साथ है। अभी तो कुरान नाजिल नहीं हुआ था कि अली ने आगोश रिसालत में कुरान पढ़ना शुरू किया। قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم لزكاه فاعلون। پڑھتا ہے جو قران کو تنزیل سے پہلے, ایسا قاری قران کو اور نہیں, اس دہر میں وہ قاری قران علی ہے, فقط علی ہے جو قران نازل ہونے سے پہلے پڑھے۔ پڑھتا ہے جو, یہ ساری بات بھی بحث ختم ہو جائے گی دو مصروں میں کہ کون پہلے اسلام لے کر آیا کون بعد میں لے کر آیا۔ پڑھتا ہے جو قران کو تنزیل سے پہلے, اس دہر میں وہ قاری قران علی ہے, اور مت پہلا مسلمان کہو میرے علی کو۔ हमें शौक, हमें शौक नहीं है, मत पहला मुसलमान कहो मेरे अली को, पहला नहीं पहले से मुसलमान अली है। सलावत, अल्लाहु सल्ला अला, बात तमाम हो रही है। तो बीबी खदीजा कुबरा सलामुल्लाह ने कहीं लालच का ये उनवान ना आ जाए नऊज़ु बिल्लाह हुज़ूर पर, बाद में कोई मुस्तशरिक कोई मौर्रिख ऐसा ये ना लिखे कि अच्छा, क्योंकि सबसे बड़ी मालदार खातून थी और शख्सियत थी, इसलिए मोहम्मद ने रिश्ता भिजवा दिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, ऐसा नहीं है, हजरत खदीजा ने रिश्ता भिजवाया। अच्छा, आज भी आज इनके निकाह हो चुके, उनको तो यकीनन याद होगा वो मरहला कि जब उनकी जानिब से किसी वकील ने मालूम किसी को कुछ नहीं है कि उस निकाह नामे की क्या शराइत है, क्या उसमें लिखा हुआ है, ये भी जरूरी है कि उसको पढ़ा जाए। ये एक शरई कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है, अक्त का मतलब है कॉन्ट्रैक्ट, तो उस कॉन्ट्रैक्ट में लड़की का भी हक, वो पढ़े कि उसमें क्या लिखा है, उसकी क्या शराइत है। मिसाल के तौर पर निकाह ही के वक्त एक हक तलाक की भी गुंजाइश होती है, लेकिन उसका एक खास तरीका है, खाली फॉर्म में लिख देने से नहीं होता। अब शरी फिकी मसला तो यहाँ मैं बयान करने से रहा कि मसला लड़का अपनी वकालत दे, वकालत बिला अज़ल दे, कि ऐसी वकालत में दे रहा हूँ कि इसके बाद ये वकालत कैंसिल नहीं होगी और उसी शर्त पर निकाह हो रहा है, वो आप उलमा कराम से पूछ लीजिएगा। लेकिन ये हक है लड़की का, लड़के का, दोनों का हक। तो
लड़की की जानिब अनकाहतुम वकीलती वकीला कालल महरिल मुअय्यन मालूम, और लड़के के जो वकील होते हैं वो कहते हैं कबिल तो निकाहा ले मुवक्किली हाजा अलल महरिल मुअय्यन मालूम। इसका मतलब क्या है? लड़की का वकील कह रहे हैं कि अनकाहतुम वकीलती, मैंने अपनी मुवक्किला को आपके मुवक्किल के निकाह में दिया। इस महर पर के जो अनकाहतुम वकीलती वकीला अल महरिल मुअय्यन मालूम, जो फिक्स्ड है, मुअय्यन यानी फिक्स्ड, 5 तोले सोना है कितना भी है, अगर महर मुअय्यन मालूम, और कम से कम ये जो मालूम का लफ्ज होता है ना, मालूम का मतलब ये है कि ये महर इल्म है, मालूम है, मजहूल नहीं है, मालूम है लड़का और लड़की दोनों के लिए, उस पर ये निकाह हो रहा है। तो लड़की की जानिब से कहा जाता है कि उनके वकील कहते हैं कि मैंने अपनी मुवक्किला को आपके वकील के निकाह में दिया, और लड़के के वकील कहते हैं कबिल तुम निकाह है मुवक्किल, और मैंने अपने वकील को के लिए इस निकाह को कबूल किया इसी महर पर। अब आप सोचिएगा, हजरत खदीजा ने रिश्ते इज़वाज भिजवाया, अल्लाह ताला ने शरीयत में सीगा निकाह क्या रखा, लड़की पहले कहे सुभान अल्लाह, ताकि मान रह जाए, और सुन्नत खदीजा सलामुल्लाह अलैहा कयामत तक जारी और सारी रहे, कि अल्लाह सुभान व तआला ने एहतमाम फरमाया कि अब लड़की का वकील पहले कहेगा और लड़के का वकील कबूल करेगा। ये सुन्नत दर हकीकत जारी हुई बीबी खदीजा सलामुल्लाह अलैहा से, सुभान अल्लाह, और आज तक जारी हो सारी। तो चाहे रिश्ता भिजवाने में लड़के वाले भिजवाएं, लेकिन जब निकाह होगा तो लड़की की जाने से शुरू होगा। तो एक तो बीबी खदीजा ने निकाह का पैगाम भेजा, फिर अबू तालिब अलैहिस्सलाम ने निकाह पढ़ा। अब इसके खुद में निकाह के चंद फिक्रे पढ़ता हूं आपकी खिदमत में, कि जिसमें हजरत अबू तालिब अलैहिस्सलाम ने कहा फाइनल माला विल्लुन दाइल, याद रखना माल चलती फिरती चाहूंगी जरा वर इसको नाइल, माल तो कभी किसी के पास है कभी किसी के पास है, मेरा भतीजा माल के लिए नहीं शादी कर रहा, फाइनल लहू नबा अजीम, मेरे बेटे के पास मुस्तकबिल की बहुत बड़ी खबर है, नबा कहते उसी नबी से। तो दो हस्तियों ने हुजूर से इल्जाम को दूर किया, एक बीबी खदीजा ने पैगाम भिजवा के, हजरत अबू तालिब ने खुतबा निकाह पढ़ के, दो हस्तियों ने हुजूर से इल्जाम को दूर किया है कि हुजूर पर कभी भी इल्जाम तारीख में आ नहीं सकता। हाय हाय हाय, तो इन दो हस्तियों का एहसान है ना या रसूलुल्लाह, हल जजाउल एहसान इल्ला एहसान, इनके एहसान का बदला अल्लाह ने ऐसे अता किया कि एक को साहिब तथीर की माँ बनाया, एक को कुल्ले ईमान का बाप बनाया। ओहो हो सुभान अल्लाह सुभान, मिल के सलावत दे दे बीबी खदीजा और हजरत अबू तालिब अलैहि सलाम पर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बस बात तमाम हो रही है। अब यहाँ इस खुतबे निकाह में हजरत अबू तालिब अलैहि सलाम ने शुरू किया इस खुतबे निकाह, और उसमें कुरैश के कितने अफराद शाहिद थे वहां पर, वहां मौजूद थे, यह रिवायत है, मैं आगे पढ़ रहा हूं उसको। पहला फिकरा था खुतबे निकाह का, हजरत अबू तालिब अलैहि सलाम पढ़े, अभी कुरान नाजिल नहीं हुआ, अभी तो ऐलान नबूवत नहीं हुआ, हजरत अबू तालिब सलाम कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, जिसका बेटा कुरान नाजिल होने से पहले पढ़ रहा हो, पढ़े इस उसको पढ़े, मुसलमान देखें हजरत अबू तालिब सलाम का खुतबा निकाह, ये सुनी शिया सुनी रिवायतों से पढ़ रहा हूं, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअलना मिन ज़र्ए इब्राहिम व ज़ुर्रियत इस्माइल, हम्द उस परवरदिगार की जिसने हमें इब्राहिम की जुरियत से रखा, इस्माइल की नस्ल से रखा, हम उस परवरदिगार का अल्लाह अकबर, व जअल लना बैतन महजूजा, महजूजा है हुज्जत से, हम्द उस परवरदिगार की जिसने हमारे घर को हुज्जतों का घर बनाया। इस खुतबा निकाह में आपको तौहीद भी मिलेगी, रिसालत भी मिलेगी, विलायत भी मिलेगी, अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। व जअल लना, अल्लाह की हम इस बात पर कि उसने करार दिया हमारे लिए, बैतन महजूजा, बैत कहते घर को, हमारे घर को हुज्जतों का घर करार दिया, वह हरमन आमिनन, और अल्लाह की हम इस बात पर कि अल्लाह ने हमारे घर को अमन का हरम करार दिया। अबू तालिब का घर हरम है, करबला जाते हैं हरम, नजफ जाते हैं हरम, गोया अबू तालिब अलैहिस्सलाम का घर हरम, फरमाया हम उस परवरदिगार के जिसने अल्लाह ने हमारे घर को अमन का हरम करार दिया, युजी इलही समरातु कुल्ले शय, और हम उस परवरदिगार की कि जिसने अल्लाह ने कायनात की हर नेमत को हमारे घर तक पलटा दिया, यानी हर नेमत हम तक आएगी, सुभान अल्लाह, व जालनल हुक्काम अलन नास फी बलदिना, और हम उस परवरदिगार की कि जिसने हमें हाकिम बनाया तुम पर, हमने अल्लाह की हम इस बात पर कि अल्लाह ने हमें हाकिम बनाया इंसानों पर, अलन नास फी बलदिना अल्लज़ी नहनु फी,
जिस शहर में हम हैं उस पर अल्लाह ने हमें हाकिम बनाया। फुम्मा इन्नब अल्लाहु अकबर, उसके बाद मैं कहता हूँ इन्नबना अखी मोहम्मद, मेरे भाई अब्दुल्लाह का बेटा मोहम्मद, इब्न अब्दुल्लाह इब्न अब्दुल मुत्तलिब, ला युज़नु बिरजुलिन मिन कुरैश, इसका मुवाजना उसकी बराबरी किसी के साथ भी नहीं है। कुरैश में से कोई ऐसा नहीं कि जो उसके बराबर, इल्ला रजह वला युकासु बिअहद मिनहुम, ये मौला ने फरमाया है बाद में, ला युकासु बिन अहद, हम अहले बैत से किसी का कयास नहीं करना। हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलाम ने खुद मैंने कहा में पढ़ाई कि मोहम्मद का कयास किसी से नहीं है। वह इनकाना फिल माल कल्ला, अगर से कि मेरे भतीजे के पास माल कम है, फाइनल माल रिस्क हाइल, माल तो ऐसा रिस्क है कि जो घूमता फिरता रहता है, किसी एक के हाथ में तो रहता नहीं है। अबू तालिब अलैहिस्सलाम कह रहे हैं क्या क्या कुछ फलसफा है इसमें, देखें, वह विल्लुन दाइल, माल एक ऐसे साय की तरह है कि जो खत्म हो जाता है, साया हमेशा नहीं रहता। वह इन्ना लहू अल्लाह अकबर, वह लहू फी खदीजा रगबतुन, लेकिन मैं इतना जानता हूं कि मेरे भतीजे मोहम्मद के दिल में खदीजा के लिए रगबत है। वह लहा फी रगबतुन, और खदीजा के दिल में भी मोहम्मद के लिए रगबत है। अब जो जुमला कह रहा हूं शायद आप तक ना पहुंचाओ, ये कम पढ़ा जाता है, मजलिसों में भी कम बयान होता है। वह सदा कुमा साल तुम आजिलो में माली, यहां रोक दूंगा बस बात को, और याद रखो कि मेरे मोहम्मद पर मेहर वाजिब है ना, अभी मेहर की बात की ना मैंने, मर्द पे वाजिब है, का ये जो मेरे मोहम्मद पर मेहर वाजिब है चाहे आजिल हो या आजिल, यानी चाहे अभी देना हो या बाद में देना हो, मिन माली, मोहम्मद पर जो मेहर वाजिब है वो मैं अबू तालिब अपने माल से अदा करूंगा। अबू तालिब को काफिर कहने वालों, ऐ मुसलमानों, तुम्हारे रसूल का मेहर अबू तालिब के माल से अदा हुआ है। सुभान अल्लाह, मैं के सलवात में खान वाले अबू तालिब अलैहि सलाम पर। क्या बात है, सुभान अल्लाह। तकरीर का बिल्कुल आखिरी जुमला कह रहा हूं मसाइब पर जाने से पहले, और मुझे उम्मीद है अगर आप अबू तालिब अलैहिस्सलाम के बेटे मौला अली का जिक्र भी कर देंगे सलावात के साथ नारे हैदरी की सूरत में, तो यकीन अबू तालिब अलैहिस्सलाम भी राजी होंगे, खदीजा भी राजी होंगे इस फिक्र पर। देखो अब इतनी अजमतों के बाद कि जिस अबू तालिब ने मोहम्मद का निकाह पढ़ा, फकत निकाह नहीं पढ़ा, मेहर अपने माल से दिया। यार जरा सोचे, मेहर ना हो तो निकाह पूरा नहीं होता, यानी हुजूर का निकाह पूरा हुआ है अबू तालिब के माल से। आप गौर फरमाएं, हजरत अबू तालिब ने कहा कि मैं अपना माल दूंगा मोहम्मद के मेहर में। इतनी अजमतों के बाद भी अबू तालिब से दुश्मनी पता है क्यों? अली का बाप है ना अबू तालिब। अब जुमला कहने लगा हूं, अबू तालिब से जो दुश्मनी है ना वो फजीलत की दुश्मनी है, इसलिए कि काफिर पालने का मौका सारे बुजुर्गों को मिला था। क्या कह रहे हैं आपके, क्या कह रहे हैं समातों के, क्या कह रहे हैं आपके? इस बात की दलील है कि अल्लाह सुभान व तआला ने आपको वो नेमत अदा की कि आपके वालिदैन ने अपनी गोदियों में आपको या अली या हुसैन कहना सिखलाया। अभी मेरा जुमला मुकम्मल नहीं हुआ था, लेकिन आप फजीलत के उस मकाम तक मेराज पे पहुंच गए। मैं तबरुक और सवाब की खातिर जुमले को मुकम्मल कर लूं कि मोहम्मद के निकाह खाए अबू तालिब, मोहम्मद के मुदाफे हैं अबू तालिब, मोहम्मद के हिमायत करने वाले हैं अबू तालिब। जब तक अबू तालिब जिंदा थे तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ उठा के देख नहीं सकता, तो फिर दुश्मनी क्या है, फिर मुश्किल क्या है अबू तालिब?
जनाब ईसा सवाब के लिए मजार है ना कोई हरम है ना कोई गुंबद है, दूर से जाते हैं जायरीन हाजी कुछ ज़ियारत कर ले तो कर ले बस। जब बीबी खदीजा को दफना के वापस आए तो बीबी फातिमा 5 बरस की थी, गिरिया फरमाई कहती है बाबा अब मेरी माँ को कहाँ छोड़ा है बाबा। अब ये बीबी सैयदा का नसीब है बहरहाल कि रसूल अल्लाह जैसा शफीक बाप है जिसने तसल्ली दी। लेकिन मैं हाथों को जोड़ कर करूंगा कि अरे बीबी आप ही की तो पोती है जिसको तमाचे मारेगा यतीम के। किसी ने यतीमी के बाद ऐसे तमाचे नहीं खाए जैसे हुसैन की बेटी ने खाए। सकीना सलामुल्लाह अलैहा, मैंने कहा 3 बेटियां बड़ी मजलूम है, एक मोहम्मद की बेटी, एक अली की बेटी, एक हुसैन की बेटी, ये तीनों बेटियां बड़ी मजलूम है। अल्लाह अकबर। मोहम्मद की बेटी वो है जो खदीजा की बेटी है, जिन्हें आना पड़ा दरबार में अपनी सदाकत के लिए। या अल्लाह, जब कयामत का मैदान होगा ना तो बीबी फातिमा आएंगी अली असगर के लाशे को लेकर और कहेंगी कि परवरदिगार भी आइये जमीन को तलत, इसे किस जुर्म में मारा गया। तो बीबी फातिमा जब अपने पोते को लाएंगी तो बीबी खदीजा भी लाएंगी एक लाशे को। अब मैं क्या कहूं, पता नहीं मैं कितना पढ़ सकता हूं या नहीं। एक बच्चा था जो शिकमे मादर में दोनों दीवार में मारा गया। देखो खदीजा के नवासे फकत हसन और हुसैन नहीं है, खदीजा के नवासा मोहसिन भी खदीजा का नवासा। मोहसिन के लाशे को लेकर आएंगी बीबी खदीजा और आकर फरियाद करेंगी परवरदिगार मैंने इस उम्मत को मां बनकर पाला था, क्या यही उम्मत ने सिला अदा किया कि मेरी बेटी के शिकम में मेरे नवासे को मार दिया गया। खदीजा मोहसिन का लाशा लेकर आएंगी, फातिमा अली असगर का लाशा लेकर। अल्लाह अकबर। ये है मोहम्मद की बेटी जो मजलूम है, एक है अली की बेटी वो भी बड़ी मजलूम है।
अल्लाहु अकबर। मैंने अभी आपकी खिदमत में मजलिस में पढ़ा कि शाम का बाजार तो खुलता ही उस वक्त था जब बीबी खदीजा का माल वहां पहुंचता था। तारीख को क्या खबर थी कि इसी खदीजा की नवासी इसी शाम के बाजार में बेमगना और चादर आई। बीबी ज़ैनब जो शाम के बाजार में आई, देखो मुझे तीन बेटियों का जिक्र करना, शबे जुमाए बात तमाम हो जाएगी। ये तो वो मजलूम बेटी है जब शाम के बाजार में आई है, तो हत्ता बीबी उम्मे कुलसूम ने जो खुद बीबी खदीजा की एक और नवासी है, शमर से कहा था कि देख तो हमें दरबार में ले जाना चाहता है तो तू ले के या अल्लाह, लेकिन हमें ऐसे रास्ते से ले जा जहां मजमा ना हो। तीन दिन तक शाम की गलियां सजती रही, शाम के बाजार सजते रहे। उसके बाद जब मस्तूरात पहुंची है, बीबियां पहुंची है, तो इतनी भीड़ थी, जिन्होंने शाम की ज़ियारत की उन्हें मालूम है, इतनी भीड़ थी, सात दरवाजे थे। पहले दरवाजे पर शामियों का मजमा था, फिर दूसरे दरवाजे पर फौजी खड़े हुए थे, तीसरे दरवाजे पर वजीर सुफरा खड़े हुए थे, बड़े बड़े लोग थे, बड़े बड़े माल, और पहले दरवाजे से गुजरे भी थे, दूसरे दरवाजे से गुजरे। मैं अल्लामा तालिब गौरी साहब और अल्लामा रशीद तुरावी साहब और अल्लामा कामो, इन दोनों को सुनकर जुमले पढ़ना, उनकी रूह को इशाल करते हुए, देखो 21 रमजान भी है ना, ये मसाइब यहाँ पे जुड़ जाएंगे साथ में, मौला की शहादत की मसाइब भी। बीबी ज़ैनब अली की बेटी, मजलूम बेटी, हर बच्चे को लेकर मौला ज़ैनुल आबिदीन बीमार करबला को लेकर चलते चलते पहला दरवाजा, दूसरा, तीसरा दरवाजा, सातवें दरवाजे में जाके बीबी बैठ गई। तो मौला सज्जाद ने कहा, बीबी हमारी आखिरी दरवाजा रह गया है, बस हमें हिम्मत और जुरत के साथ इस दरवाजे को तय करना है। बीबी ने कहा कि बेटा सज्जाद में घबरा के नहीं बैठी यहाँ पर, बस मुझे बाबा की नसीहत याद आई, किस तरह होगा, बाबा ने कहा था ज़ैनब तुम्हें शराबी के दरबार में जाना है, तो मैंने बाबा से पूछा ना, बाबा क्या मेरी मदद करेंगे, बाबा ने वादा किया था सज्जाद में, अपने बाबा अली के ये क्या कर दी, ज़ैनब उठी का सलाम अलैकुम, बेटा सज्जाद मेरा बाबा अल्लाह अकबर। नयर भाई, मैं आपके वालिद मरहूम को हत्या करते हुए अगला फिक्रा कहता हूं, मोहम्मद की बेटी अली की बेटी, लेकिन शायद सबसे मजलूम है हुसैन की बेटी, इसलिए कि चार बरस की है, लेकिन सलाम इस बच्ची पर जिसका रुखसार हो गया रंग बदल, जिसने अपने बाप का कहता सर देखा, जिसने बाप का जमा देखा, जिसने जो उल्टा से गिरा दी गई, जिसने इधर नमाजे खाए कि बड़ा की तरह और करके गया चचा, ताली नहीं चाहिए। आखिरी फिक्र सुन लो, अल्लाह अकबर। देखो अल्लामा नकन साहब ने लिखा है इस बात को कि हर शहीद के लिए आप अंदाजन कह सकते हैं कि कौन से शहीद कब तक प्यासे रहे, जब तक कि वो शहीद हुए, फिर तो हौज़े कौसर पर सैराब हो गए ना, तो हुसैन असरे आशूर तक प्यासे थे, शहीद हुए, फिर यकीनन सैराब हुए होंगे अपने बाबा मौला अली की खिदमत में, अब्बास उनसे पहले शहीद हो गए, अल्लाह अकबर। अब देखो चचा और भतीजी का रिश्ता ऐसा है, बस हुसैन तब गए थे ना अब्बास का लाश लेने, फतरफ मुतकस्सिम बैनहु वबैन अल-ख़याम, मक्तर में लिखा है हुसैन कभी खैमे में लेते थे कभी अब्बास में लेते, और हुसैन जब आलम लेकर आए थे अब्बास से कहा था मौला मेरा लाशा खैमे में नहीं लेकर आई है, सकीना से शर्मिंदा पानी का घर बनाया था, हुसैन आलम लेकर चले, उन्होंने करबला की ज़ियारत की है, दूर है खैमा का और कफे अब्बास कितना दूर है, तो वहां से आज भी अगर आप देखना चाहें तो बड़ी दूर है, तो बच्चों को नजर नहीं आ रहा था कि वहां क्या हो गया, तो दूर से बच्चे आलम को देखते थे, वैसे जब आलम आ रहा था तो सकीना ने छोटे छोटे बच्चों को दबा दिया, रोने वाले अल्लाह अकबर। तो इस बच्ची के जो मसाइब है, तो कब तक प्यासा रहा कौन सा शहीद, जब जब शहीद हुए तो जाहिर है कि हौज़े कौसर पर सैराब हुए। अब मैं जुमला कहूँ, मेरे ख्याल में अब तक के मसाइब के कैफियत के हिसाब से सबसे दिल पे लगने वाला जुमला है कि कलेजा चीर जाए। देखो मुझसे पूछो हुसैन कब तक प्यासे रहे तो बता सकता हूँ, अंदाजा नहीं सही कह सकता हूँ, अब्बास कब तक प्यासे रहे, अली अकबर कब तक प्यासे रहे, लेकिन अगर पूछ लो कि सकीना कब तक प्यासे रहे,
शेर की सकीना कितने प्यासी रहे। अगर सकीना प्यासी ना होती तो बाजारे कूफा में सवाल बीबी जैनब से कहा पपी अम्मा कब तक मैं प्यासी रहूंगी। तो एक मोमिना ने देखा, देखो मोमिन जो भी होगा ना उसका दिल मजलूम के लिए तड़पेगा। वो जानती नहीं है वो मोमिना कि वो कौन बीबी है, लेकिन मोमिना है तो उसका दिल मजलूम के लिए तड़पा कि इतनी मासूम सी बच्ची कानों से लहू भी जा रही है और इसके पास पता नहीं कब तक पानी नहीं, कब से पानी नहीं पिया इसने। तो फौरन गई और घर में कूजे आप भर के लाए। अरे वो मसाइब सुनो भी और समझो भी, यकीनन जब कूजे आप लाई होंगी तो छुपा कर सिपाहियों की नजर ना पड़े, फौरन से पानी पिया होगा कि बीबी जल्दी से पानी पी लो। लेकिन जबान से जुमला निकल गया बीबी पानी पी लो और कोई दुआएं कर लेना मेरे लिए। अब ये मुश्किल कुशा की बनती है, पहले मुश्किल कुशा कर रही है। अच्छा बीबी बताओ आपकी दुआ क्या है। अब वो दुआ भी वो थी कि जो सकीना के दिल पर जख्म की तरह लग रहे हैं, कल दुआ ये करो जैसे तुम यतीम हुई हो। माशाल्लाह अब इतनी बड़ी तादाद में यहां मौजूद है। बीबी खदीजा कुबरा के मसाइल को सुनने के लिए खानवाजा खदीजा उनके मसाइल का बयान सुनने के लिए बीबी का पुरसा पेश करें। रसूल अल्लाह की खिदमत में पुरसा, या रसूल अल्लाह आपकी जौजा वो जौजा के जिसने आपको इतना साथ दिया अपना सारा माल कुर्बान किया वो दुनिया से रुखसत हुई। ऐ बीबी फातिमा आपको पुरसा, ऐ बीबी ज़ैनब आपको पुरसा, आपकी नानी का पुरसा। हाय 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 मैं इस बयान तक आ गया क्या, देखो मेरे लिए दुआ करो जैसे तुम यतीम हुई हो। अल्लाह मेरे बच्चों को यतीम ना करे। अरे दुआ ये भी कर लो कि जैसे तुम असीर हुई हो अल्लाह मेरे बच्चों को। तो सकीना ने बिला तशबीह अपने नन्हे नन्हे हाथों में बुलंद किया। आखिरी जुमला रह गया मसाइब पे, मैं बस दुआ पुकार रहा हूं कि परवरदिगार तुझे सकीना की यतीमी का वास्ता और सकीना की असीरी का वास्ता, उसके बच्चों को यतीम ना करना, उसके बच्चों को असीर ना करना। अच्छा एक दुआ और है मेरी, खुदा से कहो एक बार मुझे मदीना की ज़ियारत नसीब करना। अब बीबी ज़ैनब ने खदीजा की नवासी है बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा अपने शहर का नाम सुना कि बीबी तुम मदीने जाकर क्या करोगी। तो बीबी ने थोड़ा सा उलझ के कहा, कहा नहीं मालूम तुम्हें मदीना में रसूल के नवासे हुसैन रहता है। का मदीना में हुसैन रहता है और मदीना में हुसैन की बहन ज़ैनब भी रहती है। मैं जाऊंगी मदीना बस बीबी की खिदमत में जाऊंगी, ये दुआ करो मुझे ज़ियारत नसीब हो जाए। बीबी ज़ैनब ने कहा कि क्या अपनी शहजादी को देखेगी तो पहचान सकती है तू, हुसैन की बहन को तू पहचान सकती है। कहा हाँ मैं तो पहचान सकती हूँ, मैंने बड़ी मरतबा ज़ियारत की। उसके बाद एक ऐसा जुमला कहा, अरे कलेजा चीर जाए अगर दिल पर लगे तो या हुसैन या ज़ैनब जाके रोना। उसने कहा कि देखो ऐसे बाजारों में मेरी बीबी का नाम नहीं लगा, ये बाजार इस काबिल नहीं है कि मेरी शहजादी ज़ैनब का यहां जिक्र किया जाए। और शहजादी से जितना अपने चेहरे से मालूम को हटाया, तूने कहा था चलना मैं तेरी शहजादी शबे जुमाए अपने आप को घर भला पहुंचाइए। सलाम अलैका अबा अब्दुल्ला। देखो जब भी इफ्तार के मौके पर पानी आए ना तो जरूर बोला हम चंद घंटे प्यासे रहते हैं लेकिन पानी की तलब है। सलाम आपके छोटे छोटे सलाम अलैका अबा अब्दुल्ला एक सब मिलके सलाम अला हुसैन अला अला